हेलो गाइस, राधे राधे जी। मैं हूं प्रियंका ढल। मेरे चैनल वेज फूड लवर में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बेसन की लेटी। इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये हमारे खांसी जुकाम गले में दर्द हो ये सही करती है। सिर में दर्द हो कमर में दर्द हो इसे पीने से गायब हो जाता है ये सारे दर्द। हम इसे बनाने के लिए लेंगे मेलन सीड, एक बड़ा चम्मच मेलन सीड लेंगे। और हम लेंगे एक बड़ा चम्मच शुगर, 2 छोटे चम्मच लेंगे खसखस, 2 छोटे चम्मच लेंगे बेसन, 2 अखरोट ले लेंगे हम। थोड़े से पीस लिए हमने काट कर कोकोनट के, सूखे नारियल के। 1 बड़ा चम्मच लेंगे हम बादाम, 1 छोटा चम्मच लेंगे हम पिस्ता और 1 छोटा चम्मच ले लेंगे काजू। आप अपने पसंद के अनुसार कोई भी ड्राई फ्रूट कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम लेंगे एक मिक्सी का जार, उसमें ये सारे ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे एक एक करके। और ये ड्राई फ्रूट्स को आप पीस करके रख लीजिए। और जब भी आपने बेसन का दूध बनाना हो तब इसे बस डालिए और बना लीजिए। बहुत ही जल्दी बन जाता है फिर दूध, और बहुत ही अच्छा होता है ये। इसे पीने से सिर में दर्द, जुकाम, खांसी, कमर में दर्द, कमजोरी, थकान को ये दूर करता है। इसे केवल रात को ही पी कर सो जाना चाहिए, उसके बाद पानी नहीं पीना चाहिए। ये बहुत ही जल्दी आराम आता है इसे पीने से। अब इसे हम मिक्सी के जार को बंद कर कर इसे पीस लेंगे, इसका पाउडर बना लेंगे। ये हमने पीस लिया बिल्कुल ऐसे ही, ज़्यादा बिल्कुल बारीक नहीं किया है, थोड़ा गरगरा सा ही करा है, वो अच्छा लगता है। अब हम लेंगे एक पैन, उसमें डाल देंगे देसी घी, 2 बड़े चम्मच देसी घी डालेंगे और इसे अच्छे से थोड़ा गरम कर लेंगे। इसमें हम डालेंगे बेसन। बेसन को डालकर अच्छे से चलाते रहेंगे। बेसन को हमें स्लो गैस पर ही भूनना है और इसे ब्राउन करना है बेसन को हमने। देखिए हमारा बेसन हो गया ब्राउन। अब इसमें हम डाल देंगे 1/2 लीटर दूध डाल देंगे। हमने दूध डाल दिया है, थोड़ा सा इसे बॉईल होने देंगे। अब इसमें हम डालेंगे जो हमने ड्राई फ्रूट सारे पीसे थे वो डाल देंगे, 2-2.5 चम्मच वो डाल देंगे। बच्चों के लिए भी बहुत ही हेल्दी होता है ये, बच्चे भी पी सकते हैं और बड़े भी पी सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे शुगर। शुगर आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लीजिए, कम ज़्यादा जैसे आप खाते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और जब इसे पकाएंगे हम बॉईल करने के लिए तो बीच में चलाते रहें, ताकि जो ये हमारी बेसन की लेटी है इसमें ड्राई फ्रूट्स हैं वो नीचे लग जाते हैं। इसलिए 2-3 बार इसे चला दीजिए जब तक बॉईल ना आए। और ये बेसन की लेटी बहुत ही जल्दी बन जाती है। सर्दियों में तो ये ज़रूर ही पीनी चाहिए। हम तो इसे रोज़ सर्दियों में पीते हैं। हम तो हमारे यहाँ से बेसन की लेटी बोला जाता है, आप बेसन का दूध भी बोल सकते हैं। ये देखिए हमारे जो लेटी है उसमें बॉईल आने लगे हैं और ये पक गई है। अब इसे हम करेंगे सर्व। इसे आप गरम गरम ही पीजिए और इसकी भाप भी लीजिए, इससे भी बहुत ही जल्दी आराम आता है। इसके ऊपर से कभी पानी ना पिएगा क्योंकि ये जम जाती है फिर। आप ये रेसिपी ट्राई कर कर ज़रूर देखिए। आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी रेसिपी को लाइक कीजिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिए। बेल आइकन के बटन को भी दबाइए जिससे कि जो हमारे सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन है आपको सबसे पहले मिले। और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम आईडी को भी फॉलो कीजिए और शेयर कीजिए। ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड राधे राधे जी। टेक केयर। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में।